हेलो नमस्कार साथियों, आज आपको एक ऐसे सेट के लिए विजिट करा रहा हूं जो कि फुल एसी सेट बना हुआ है। इसमें कैपेसिटी बच्चों की करीब 14,500 बच्चों की कैपेसिटी है। आइए आप लोगों को मिलवाते हैं फार्म के ऑनर मिस्टर अमन कुमार से। जी हेलो। बताइए भैया, क्या इस फॉर्म के बारे में थोड़ा हमारे इस फॉर्म की कितनी लगभग लंबाई होगी भाई? इस फार्म की लंबाई लगभग लगभग क्या 270 फीट के आसपास है और चौड़ाई 45 फीट है। अच्छा अच्छा, इसमें लगभग बच्चे की कैपेसिटी कितने आपके हिसाब से? इसमें कैपेसिटी इस समय 14,500 वर्ड पड़ा हुआ है। हाँ। कैपेसिटी तो लगभग 15,000 है। ये कितने दिन का बच्चा हो गया अभी तक ये आज आपका? यह 40 दिन का वर्ड हो गया है। अच्छा अच्छा। और इसकी लिफ्टिंग भी आजकल में होनी है। अच्छा अच्छा, इसका बॉडी वेट अभी तक एवरेज कितना आया हुआ है? बॉडी वेट वही 2800 ग्राम आ चुका है, 28-29 ग्राम के आसपास हो गया है। अच्छा अच्छा। और इसमें आपका ये फीड वाला क्या है ये फीड ऐसा है, हॉपर इसको कहते हैं। इसमें हाँ। बोरी जो डाली जाती है डायरेक्ट जाती है, यहाँ से जब दाना पड़ता है हाँ। और उस पूरे में पहुंच जाता है, कहीं अलग अलग डालना पड़ता है, यहाँ से डालते हैं। अच्छा अच्छा। और ये दोनों में पड़ता है। और इसमें आपने ये हमने देख रखे हैं, ये पानी का ये आपने बिल्कुल ऑटोमेटिक तरीके से बना रखा हाँ, है। ये इसका पानी क्या का है? इसलिए लगा है, यहाँ पे फिल्टर हाँ। लगा हुआ है। हाँ। और ये पानी वहां से आता है, तो इससे अच्छा, अच्छा। सीधे वर्ड को यहाँ से जाता है, फिल्टर अच्छा होके अच्छा, पानी जाता है। फिल्टर होके। जी जी। अच्छा अच्छा। और ये आप ब्रूडर ये तो अभी यूज नहीं होते, इसका नहीं कोई हुआ यूज है, ब्रूडिंग में इसका हाँ। यूज होता है। इसकी हाँ। क्या ये है, जो अपने पूरे एरिया को गर्म करने के लिए यूज किया जाता है। अच्छा अच्छा। हाँ, हीटिंग बनाने के लिए यूज किया जाता है, जो फार्म की हीटिंग मैनेज करता है। आपकी ये पहली शिफ्ट है हमारे जी, साथ? पहले शिफ्ट है, ये पहले शिफ्ट। तो क्या क्या समस्याएं फेस करनी पड़ेंगी हमारे हिसाब से, साथियों को बताइए। अभी तक जो तो कोई समस्या फेस करनी नहीं पड़ी है। हाँ जो भी रहा है बहुत हाँ। अच्छा व्यू रहा है, पूरा पूरा मतलब अच्छा ठीक अच्छा। लॉट निकला है अभी तक तो। अच्छा अच्छा। और जी। मेडिसिन वगैरह बाकी कोई? मेडिसिन तो नॉर्मल ही चलती है, जो मेडिसिन चलती है वो नॉर्मल चलती है। अभी तक अच्छा अच्छा। कोई ऐसी मेडिसिन बीमारी की जरूरत नहीं पड़ी है। लिफ्टिंग इसकी लगा आज कुछ हो नहीं हाँ है? हाँ, आज लिफ्टिंग होनी है। हो हाँ। सकता है कि गाड़ियां लगी, अभी तो बात हुई थी मैनेजर सर से, तो अच्छा बात अच्छा। हुई है कि हाँ। लिफ्टिंग होगी आज। अच्छा, बाकी आपने ये लाइट वाला क्या अपना सिस्टम बना रखा है आपने? और ये तकरीबन बच्चा हमारे भाई इस हिसाब से कितना हो रखा है? ये काफी इसका हाई लगभग वजन वेटेड 3 किलो के आसपास होगा। हाई एवरेज वेटेड वेट बच्चा आपका लग रहा है। 3 किलो वेट होगा। अच्छा अच्छा। और 3 हाँ। किलो ही होगा। इसका एवरेज वेट आएगा वो 28-29 ग्राम। ऐसा होता है कहीं हाँ। वेट की साइजिंग होती है, ये छोटा भी हो सकता है, अच्छा अच्छा। बड़ा भी हो सकता है। इसी तरीके से जो 28-29 ग्राम एवरेज आता जो है। आपकी ये लिफ्टिंग होगी जी। बच्चों की, ये सारे बच्चे एक साथ जाएंगे या मतलब कुछ इसमें छोड़ भी दिए नहीं, जाएंगे? ऐसा नहीं होता, वो गाड़ी के ऊपर डिपेंड करती है कितनी गाड़ियां लगती हैं, अच्छा क्या अच्छा। वजन रहता है उसका। अच्छा जैसे अच्छा। गाड़ियां अभी 4 गाड़ियां लगी हुई हैं, हाँ। तो 4 के हिसाब से लिफ्टिंग हो पाएगी। ये इसमें इस तरीके इसमें दाना आता होगा ऑटोमेटिक हाँ, तरीके वहां से से? दाना उसमें डाला जाता है। अच्छा। फीडर में दाना हॉपर में डाला जाता है, वहां से हॉपर से दाना हाँ। यहाँ तक चल के आता है सीधे। अच्छा अच्छा। ये पानी जी। का ये वाला ये तो अच्छा ये पुराना पानी का भी ऑटोमेटिक सिस्टम है। ऑटोमेटिक, इसमें चोच मारते जी, होंगे सब पानी? यहाँ चोच मारते हैं तो सीधा पानी इससे आता है। अच्छा अच्छा। जी जी जी। और आपने ये लाइट वाला, ये हमें लग रहा है आपने सोलर का भी काम करवा रखा है इधर साइड जी में जी, वो? सोलर से ऐसा होता है